नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल एवं में। आज हम एक बार फिर बात करने वाले हैं स्टैटिक जीके के बारे में। तो आइए देखते हैं हमारी आज की क्लास के स्टैटिक जीके के बारे में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। स्टैटिक जीके हमारा पहला क्वेश्चन, रोजाना की बात हमारा पहला क्वेश्चन आज भी अंतरराष्ट्रीय दिवस पर है। तो पहला क्वेश्चन हमारा राष्ट्रीय खेल दिवस। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाते हैं? कब मनाते हैं राष्ट्रीय खेल दिवस? राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष हम 29 अगस्त को मनाते हैं। और ये किसकी याद में मनाया जाता है? ये हमारे देश के प्रिय खिलाड़ी, हॉकी के खिलाड़ी थे मेजर ध्यानचंद की जन्म दिवस पर हम ये राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं। तो इसका आंसर होगा 29 अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है गंगा वन्य जीव अभयारण्य कहां पर स्थित है? कहां पर स्थित है गंगा वन्य जीव अभयारण्य? यह गुजरात में। और गुजरात की राजधानी गांधीनगर है और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? विजय रूपाणी। नेक्स्ट है तुंगभद्रा बांध। ये कहां स्थित है? कहां स्थित है तुंगभद्रा बांध? ये है ये कर्नाटक में। और कौन सी नदी पर? तुंगभद्रा नदी पर, कर्नाटक में। और तुंगभद्रा नदी पर, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है जॉली ग्रांट एयरपोर्ट। ये कहां पे स्थित है? जॉली ग्रांट एयरपोर्ट यानी जॉली ग्रांट हवाई अड्डा कहां पे स्थित है? ये है देहरादून में। और देहरादून क्या है? देहरादून एक राजधानी भी है उत्तराखंड की, ये भी याद कर लो साथ में। नेक्स्ट है दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह कहां पर स्थित है? दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह ये कहां पे है? गुजरात में। नेक्स्ट लाहो नृत्य कहां का लोक नृत्य है? कहां का है? लाहो मेघालय का। और अगर मेघालय की राजधानी बात करें तो शिलांग। नेक्स्ट है मैटूर पावर थर्मल प्लांट। ये कहां पे स्थित है? मैटूर पावर थर्मल प्लांट ये है तमिलनाडु में। और तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई। नेक्स्ट है बाउले पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? किस क्षेत्र में दिया जाता है बाउले? कृषि क्षेत्र में। कृषि क्षेत्र में दिया जाता है, ध्यान रखना। नेक्स्ट इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मुख्यालय कहाँ है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी IMF का मुख्यालय कहाँ है?
वाशिंगटन डीसी। ये कहाँ है वाशिंगटन डीसी? अमेरिका की राजधानी है, संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी है। नेक्स्ट, कोलकाता। किस नदी के तट पर है? कोलकाता है वो किस नदी के तट पर है? हुगली। हुगली नदी के तट पर है। नेक्स्ट, अर्जेंटीना की राजधानी। अर्जेंटीना की राजधानी अर्जेंटीना राजधानी क्या है? ब्यूनो आयर्स। ब्यूनो आयर्स। और अगर मुद्रा पूछ ले तो पीसो। पीसो। अर्जेंटीना की राजधानी है वो ब्यूनो आयर्स है और मुद्रा क्या है? पीसो है। तो यह हुई हमारी स्टैटिस्टिक्स की आज के 11 क्वेश्चन मैंने याद करवाए आपको। अब बात करते हैं करंट अफेयर्स के बारे में। आज की करंट अफेयर्स के मुख्य क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन ये है, किस राज्य ने छात्रों के लिए स्पेशल टीवी चैनल लॉन्च किया है? तमिलनाडु ने। छात्रों के लिए स्पेशल टीवी चैनल तमिलनाडु ने। क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 ये है आज का कि अभी हाल ही में एक महिला डीजीपी, जो देश की हमारी पहली महिला डीजीपी थी, उसका निधन हो गया। उनका क्या नाम है? कंचन चौधरी। कंचन चौधरी जो देश की पहली ऐसी महिला थी जो पहली डीजीपी महिला थी, पहली डीजीपी महिला थी। अब नेक्स्ट क्या है? अभी अभी हाल ही में राष्ट्रीय डिजिटल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया का उद्घाटन किया है। किसने किया है? यह किया है मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय यानी एचआरडी मंत्रालय ने। एचआरडी मंत्रालय ने। ये देश की पहली लाइब्रेरी जानना। नेक्स्ट है, अभी अभी हाल ही में 7वां सामुदायिक रेडियो सम्मेलन कहां आयोजित किया गया? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, अभी अभी हाल ही में एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है, जन औषधि सुगम। वो किसने लॉन्च की है? वो की है हमारे देश के केंद्रीय मंत्री रसायन एवं उर्वरक मंत्री डीवी सदानंद जी गौड़ा ने। मोबाइल एप्लीकेशन जन औषधि सुगम किन्होंने लॉन्च की है? रासायनिक एवं उर्वरक मंत्री
डीवी सदानंद जी गौड़ा है। और आज का लास्ट क्वेश्चन, अभी अभी हाल ही में भारतीय क्रिकेट इतिहास में यानी भारतीय टेस्ट क्रिकेट इतिहास में इससे पहले कौन से गेंदबाज बने हैं जिन्होंने बहुत ही कम मैचों में 50 टेस्ट विकेट लिए हैं? ये बने हैं जसप्रीत बुमराह। इन्होंने सबसे कम मैच खेलकर और इतने विकेट दिए हैं। तो ये थी हमारी आज की एक छोटी सी जानकारी स्टैटिक जीके प्लस करंट जीके के बारे में। तो मैं आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रही है। और अगर जानकारी समझ में आ रही हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब अच्छे करें। धन्यवाद।